तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे मुझे एक पोकेमोन मिला है, तो चलो इसको जल्दी से कैच कर लेते हैं। अरे ये तो पकड़ा ही नहीं रहा है, तो फिर ट्राई करते हैं एक टाइम्स। मैंने भाई चलो पहले इसको दे देते कुछ, और अब यह नीचे आ गया। ये चलो अब ट्राई करते हैं। अभी भी नहीं हुआ। यस गाइस, ये हो गया मेरी कैच। सो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट में जरूर बताना, और भाई सब्सक्राइब भी कर दो भाई प्लीज़। तो अब यहाँ पे देख लेते हैं इसको पोकेमोन का क्या नाम है। तो इस पोकेमोन का नाम है स्वब्लू भाई। तो गाइस चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।